Good morning, students. Welcome to social studies class. Today we are going to study lesson 7, that is places in a neighborhood. In our previous video we have studied our neighborhood. So first of all, before starting places in a neighborhood, we should have the knowledge of what is neighbor and what is neighborhood. So you can see here, people living near our houses are our neighbors, isn't it? जो भी पीपल हमारे घर के आस पड़ोस में रहते हैं वो हमारे नेबर्स रहते हैं. और वी हैव ऑल स्टडीड अबाउट सम गुड फीचर्स ऑफ नेबर, इजंट इट? वी शुड शेयर आवर थिंग्स, शेयर आवर फीलिंग्स, इमोशंस. वी शुड नेवर फाइट विद देम. वी शुड हेल्प व्हेन दे आर हेल्प, इजंट इट? तो दीज आर सम गुड फीचर्स ऑफ नेबर्स. नेक्स्ट, यू कैन सी हाउसेस क्लोज टू ईच अदर आर our neighborhood. That means the people who are living near our houses, and many houses together make neighborhood. So in this lesson you have to study about places in our neighborhood, isn't it? आपके neighborhood में आस पड़ोस में खाली घर नहीं होते, घर के अलावा भी बहुत कुछ हमारे neighborhood में रहता है, isn't it? तो आज हम इस lesson में पढ़ेंगे places in our neighborhood. Okay, so here I have written some of the places which we can see in our neighborhood. For example, school, market, hospital, post office, police station, fire station, landmarks and direction. And apart from this, many more things are there. For example, temples, isn't it? Ponds, rivers, swimming pools, these are all places which we visit near our houses. So in this lesson, first I will give you a short story to understand this lesson, okay? So here, sometime it happens during your examination, okay? You forget to bring pen or pencil or eraser. So what you do, when you come from your house, you can visit many places which are in our neighborhood, isn't it? So you can buy pencils from market or any shops, okay, in the way to your school. So when you are coming from your home to your school, you can see many places in the way. That means you can see your school, market, hospitals and metro. And you can take anything which is needed to you. So first, some we will study about some useful places. That is, first we will study about market, okay? आप लोग ने कुछ examples collect करके एक list बनाइएगा जो भी places आप लोग अपने neighborhood में देखे. So first we will study what is market. Market क्या होता है, okay? So market is a place where we go to buy vegetables, fruits, sweets and bread and many more. Clothes, mobile phones, TV, anything which you go to purchase in a place is called as market. कुछ भी चीज हमें अगर हमारे जरूरत की चीज खरीदना है तो उसको हम लोग कहाँ जाएंगे खरीदने के लिए? मार्केट में. सो सम टाइम्स व्हाट आई वी कैन से, वी कैन डिफाइन मार्केट एज अ डिफरेंट शॉप्स टूगेदर मेक अ मार्केट, इजंट इट? बहुत सारे अलग अलग दुकान मिलकर क्या बनेगा? मार्केट. जैसे कि देखिए, मिठाई का दुकान अलग होता है, अंडे का दुकान अलग है, वेजिटेबल्स का शॉप अलग लगता है, इजंट इट? तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स मिलकर क्या बनेगा? मार्केट, ओके? अब हम लोग कई कई मिठाई यू हैव सीन इन विलेजेस, यू कैन सी स्मॉल मार्केट, बट इन सिटीज यू कैन सी बिग मार्केट विच आर ऑल्सो कॉल्ड एज सुपर मार्केट, इजंट इट? गांव में छोटे छोटे मार्केट लगते हैं, लेकिन बहुत बड़े बड़े सिटी में आप लोग जाएंगे देन यू कैन सी सुपर मार्केट्स देयर, ओके? सो सम नेबरहुड हैव अ स्मॉल मार्केट एंड सम हैव अ बिग मार्केट. ऑल्सो यू आर वेरी मच फैमिलियर विद मॉल्स. अब आप लोग बताइए मॉल्स होता क्या है? सब लोग को अच्छा लगता है मॉल्स जाने के लिए, इंडिया मार्ट है, यहाँ बिग बाजार, चौपाल सारा दिसर और मॉल्स विच आर अवेलेबल इन चंदौली. तो मॉल्स ऐसा चीज होता है और अ प्लेस वेयर यू कैन बाय
एनीथिंग विच इज ऑफ योर यूज, एक ही बड़ा सा शॉप होगा या वी कैन से बहुत मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग्स होंगे जहां आपको घर पे यूज करने वाली सारी चीज अवेलेबल होगी, दैट आर कॉल्ड अस मॉल्स। आप लोगों ने भी मॉल विजिट किया होगा तो वहां आपको शूज भी मिलेगा, इवन क्लोथ्स, डोमेस्टिक आइटम्स, मोबाइल्स, कॉस्मेटिक्स, ओके, इवन यूटेंसिल्स, एनी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस एंड मेनी मोर। सो दिस इज अ प्लेस वेयर वी कैन गेट मेनी थिंग्स ऑफ अवर नीड्स आर कॉल्ड एज मॉल्स। ओके, सो दिस इज व्हाट वी हैव अंडरस्टूड अबाउट मार्केट। नाउ वी विल स्टडी अबाउट पोस्ट ऑफिस। दिस इज ऑल्सो प्लेस इन अवर नेबरहुड। सो वॉट इज पोस्ट ऑफिस? पोस्ट ऑफिस वी कैन से इट इज अ वी कैन से वी सेंड कार्ड्स, लेटर्स, पार्सल इन अ पोस्ट बॉक्स। ओके, और व्हाइल गोइंग रिसीविंग टू द पोस्ट ऑफिस, अगर हमें कुछ भी भेजना है, फॉर एग्जाम्पल अभी रक्षाबंधन है, तो वॉट वी यूज टू डू, वी यूज टू पार्सल राखी। हम लोग राखी जो रक्षाबंधन की है, जो राखी है वो हम लोग भेजते हैं, तो उसके लिए हमको कहाँ जाना होता है? पोस्ट ऑफिस। वी डू स्पीड पोस्ट और टेलीग्राम कर सकते हैं, बहुत सारे हमने उसमें राखी होता है जो हम लोग उसको करके अपने लेटर्स को, कार्ड्स को, पोस्टल सर्विस से हम लोग एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं। सो आफ्टर राइटिंग लेटर, अगर हमें एक लेटर भेजना है, सो आफ्टर राइटिंग लेटर व्हाट वी डू, वी पुट दिस लेटर इन द पोस्ट बॉक्स। ओके, व्हेन वी आर पुटिंग दिस लेटर इन द पोस्ट बॉक्स, आफ्टर दैट व्हाट हैपेंस, पोस्टमैन कम्स एंड ही कलेक्ट्स द लेटर फ्रॉम द पोस्ट बॉक्स। ऑल्सो यू नो दैट मेनी ट्रेन्स, रेल रूट्स एंड मोस्ट ऑफ द बसेस दे कैरी पोस्टल लेटर्स, कार्ड्स, पार्सल फ्रॉम वन पोस्ट ऑफिस टू द अदर पोस्ट ऑफिस। बेटा फॉर एग्जाम्पल हम चंदौली में, अगर हमें बॉम्बे में भेजना है तो हम उसको बॉम्बे जाके पोस्ट ऑफिस में डालेंगे नहीं, हम लोग चंदौली में इसको पोस्ट ऑफिस में डाल दें। तो पोस्टमैन क्या करेगा, लेटर्स कलेक्ट करेगा, ही विल सेपरेट द लेटर्स अकॉर्डिंग टू द डिस्ट्रिक्ट, वो लेटर्स को सेपरेट करके रखेंगे, फिर उसके बाद में पोस्ट गाड़ी आती है, आपने सबने देखा हो पोस्ट व्हीकल्स, उसमें वो लेटर्स लोडिंग होते हैं और अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में हम लोग उसको जाके सेंड करते हैं। ओके, सो दिस इज ऑल वी हैव स्टडीड अबाउट पोस्ट ऑफिस। ऑल्सो इफ वी गो टू बाय स्टैंप कार्ड्स, स्टैम्प्स, पोस्ट कार्ड्स, एनवेलप, एनलाइन लेटर्स ऑल्सो वी कैन कलेक्ट फ्रॉम द पोस्ट ऑफिस। सो हियर आई हैव ओनली कंप्लीटेड द टॉपिक, दैट इज प्लेसेस इन अवर नेबरहुड, वॉट इज नेबर्स एंड नेबरहुड एंड मार्केट, पोस्ट ऑफिस। सो आई होप सो यू माइट हैव अंडरस्टूड अबाउट द प्लेसेस विच आर एट अवर नेबरहुड। ओके, सो इफ यू हैव मेनी डाउट यू कैन कॉल मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर। थैंक यू।